यहाँ पे यार ये चीज़ दिखाना चाह रहा था, ये अभी ना इन्होंने एक रोड बनाया है, एक लाइन सिर्फ। सो यू सी नो ट्रैफिक जैम नथिंग। और ये इन्होंने एक दिन के अंदर ये पूरी लाइन कंप्लीट की है फॉर सेवरल नॉट सेवरल लाइक अ फ्यू माइल्स। और देयर इज़ नथिंग ऑन द रोड और ऑन द रोड साइड और ट्रैफिक जैम। तो दिस इज़ यू नो द डेवलप्ड थिंग। और कहीं पे कचरा नहीं है, और कहीं पे ना रेत छोड़ी है, ना बजरी छोड़ी है, ना कुछ और छोड़ा है। यस, मैं दिखा रहा था कि देयर इज नो एनी कंस्ट्रक्शन मटेरियल, नथिंग ऑन द रोड। सो दिस इज द अदर साइड ऑफ द रोड के एक साइड का बन गया है ये, और फिर वो दूसरी साइड वहाँ पे थी, तो ये दो बन गई है। नाउ द मिडिल लाइन इज अभी बस जा रहे हैं हम घर की तरफ। So this is the other side that I was saying.